अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू हनास किचन। मैं हूँ हना। आज हम बना रहे हैं बटर चिकन विंग्स। उसके लिए हमें चाहिए चिकन के ½ kg। मैंने स्किन वाले नहीं लिए हैं, स्किन वाले हार्मफुल हैं थोड़े, खाने नहीं चाहिए हमें, बहुत कम खाना चाहिए, तो मैं स्किनलेस ले रही हूँ। मैरिनेट करेंगे हम चिकन को, ताकि हम मैरिनेट करके 1 घंटे के लिए हम इसे रख दें। बाकी की हम इंग्रेडिएंट्स बाद में देखेंगे। उसके लिए हमें चाहिए चाट मसाला 1 टीस्पून, तंदूरी मसाला हमें चाहिए 1.5 टेबलस्पून, जिंजर गार्लिक पाउडर पेस्ट चाहिए हमें 1 टेबलस्पून, दही हमें चाहिए 2 टेबलस्पून, नमक हस्बे ज़रूरत। अब हम इसे मैरिनेट कर लेंगे। चाट मसाला शामिल कर लेते हैं, तंदूरी मसाला, जिंजर गार्लिक पेस्ट, नमक शामिल करेंगे, दही शामिल करेंगे और इसे मिक्स करके मैरिनेट करके हम रख देंगे मैक्सिमम 1 से 1.5 घंटे के लिए। इसे मिक्स कर लेते हैं, इसे मिक्स करके हम रख देंगे। ग्रेवी के लिए हमें चाहिए टमाटो पेस्ट, हम लेंगे ½ कप, दही हम लेंगे 2 टेबलस्पून। 2 टेबलस्पून हमने दही मैरिनेशन में यूज़ की थी, 2 टेबलस्पून हम इसमें करेंगे, टोटल हम 4 टेबलस्पून करेंगे। बटर हमें चाहिए 2 टेबलस्पून। 2 टेबलस्पून हम घी लेंगे, आप चाहें तो आप ऑयल भी ले सकते हैं। क्रीम लेंगे हम 4 टेबलस्पून हम क्रीम लेंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट हम लेंगे 1 टेबलस्पून। क्रीम चीज़ हम लेंगे 4 टेबलस्पून। धनिया पाउडर हम लेंगे 1 टेबलस्पून। ज़ीरा हम लेंगे 1 टेबलस्पून, आप चाहें तो आप पाउडर भी ले सकते हैं। गरम मसाला हम लेंगे 1 टीस्पून, नमक हस्बे ज़रूरत, ½ टीस्पून हम हल्दी लेंगे, 1 टीस्पून हम रेड चिली पाउडर लेंगे। सबसे पहले हम शामिल करेंगे बटर। बटर के साथ हम इसमें शामिल कर देंगे घी, आप अगर चाहें तो आप ऑयल भी ले सकते हैं। इन दोनों को हम मेल्ट कर लेंगे। फ्लेम को हम रखेंगे मीडियम टू हाई पर। बटर चिकन मैं आपको बता चुकी हूँ, आप चाहें तो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं और मैं लिंक भी दे दूँगी, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। इसको हम मेल्ट कर लेते हैं। चिकन को जो हमने मैरिनेट करके रखा हुआ था, उसको आधा घंटा हो चुका है। अब हम इसमें शामिल करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, इसको भी भून लेंगे। इसके बाद हम इसमें शामिल करेंगे रेड चिली पाउडर, हल्दी, नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। नमक शामिल कर देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम लेंगे टमाटो पेस्ट, इनको भून लेंगे। इसके बाद हम इसमें शामिल करेंगे ज़ीरा, इसको भी भून लेंगे। मैंने भुना हुआ ज़ीरा लिया था। अब धनिया पाउडर शामिल कर देंगे, गरम मसाला पाउडर शामिल करेंगे, दही शामिल करेंगे, जो हमने चिकन मैरिनेट करके रखे हुए थे विंग्स, वो हम इसमें शामिल कर देंगे और इनको भून लेंगे। पाँच मिनट हो गए हैं हमें इसको भूनते हुए। अब हम इसमें शामिल करेंगे क्रीम। अच्छे से साफ़ करके हम क्रीम डाल देंगे, इसे मिक्स कर लेते हैं। इसके बाद हम इसमें शामिल करेंगे क्रीम चीज़ का बहुत ही फ्लेवर इसमें अच्छा आता है, बहुत ही यमी टेस्ट होता है। बटर चिकन से भी ज़्यादा टेस्ट इसका आता है। इसे मिक्स कर लेते हैं और 5 मिनट के लिए हम इसे और कुक कर लेंगे। कवर करके रख देंगे 5 मिनट के लिए। इसे मिक्स कर लेंगे, कवर करके हम रख देंगे 5 मिनट के लिए। 5 मिनट हो गए हैं, आप देख सकते हैं बटर चिकन विंग्स रेडी हैं। अब हम इन्हें कर लेंगे डिश आउट।
डिश आउट करके आप इसके ऊपर क्रीम सर्व कर सकते हैं, गरम मसाला स्प्रिंकल कर सकते हैं, इससे लुक बहुत अच्छी आती है। बटर चिकन विंग्स रेडी हैं। अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। ये आपको रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे चैनल को सपोर्ट करें। अपना ध्यान रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़ एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो।